ये आज जिस कार्यक्रम का भूमि पूजन करने का अवसर मुझे मिला उसका उद्घाटन करने का भी अवसर मिल है आदरणीय येदुरप्पा जी के आग्रह पर मैं यहाँ आया था और विशेष रूप से ये ब्रिज की कॉस्ट बहुत ज्यादा थी और आप सब लोगों को बहुत तकलीफ हो रही थी समय इस लेख को इन्हें एच करने का मिलन हुआ काफी अड़चने आई और माता सिंधु चौड़ेश्वरी देवी जी के आशीर्वाद से ये सफल हुआ और आज आपके सामने माता के चरणों में ये दीन और ये नोट समर्पित हो रहा है इस बात के मुझे बहुत बहुत खुशी है मैं यहाँ की जनता का बहुत बहुत हृदय से स्वागत करता हूं, धन्यवाद देता हूं। इसके साथ साथ ये जो ऐतिहासिक ब्रिज बना हुआ है इसका नाम माता देवी के नाम से रखने की मांग हुई है मैं माता का आशीर्वाद हम सबको मिलता है मैं इस नाम की घोषणा कर रहा हूँ इसके बाद उसको माता सिंधु, चोरेश्वरी देवी ऐसे इस देश का होगा। मुझे बहुत खुशी है कि 2014 में जब मोदी जी के नेतृत्व में हमारी सरकार आई तब कर्नाटक में राष्ट्रीय महामार्ग की लंबाई छ हजार सात सौ सात के हाईवे के निर्माण पर कुछ योजनाएं पूरी हुई है कुछ चल रही है और कुछ शुरू होने वाली है इसमें करीब तीन लाख करोड़ रुपए के कार्य हम कर रहे हैं और मैं आप सबको विश्वास देना चाहता हूं कि निश्चित रूप से कर्नाटक के विकास के लिए आने वाले हमारे जब पांच साल तीस करोड़ करोड़ एक सौ दो किलोमीटर ये पचासी परसेंट वर्ग पूरा हुआ है ये फरवरी 2026 में इसका उद्घाटन होगा ऐसा मैं आपको विश्वास देता हूँ और चित्र से शिव मुद्दा का समय तीन घंटे जो था वो सवा घंटे हो जाएगा ये आपको विश्वास दिलाता है सागर शहर में जहां हम उपस्थित हैं उस शहर में एट किलोमीटर का शहर का फोर लेन चौड़ीकरण अस्सी करोड़ रुपए पचासी परसेंट वर्ग हुआ है नवम्बर में पूरा होगा मैंने राघवेंद्र जी को कहा है कि फुटपाथ ड्रेनेज सिस्टम लाइट सब लगाने की सूचना मैंने अधिकारियों की है आप अच्छे तरीके से इस शहर का सौंदर्यीकरण करने की चिंता करिए चौड़ीकरण से चौड़ेश्वरी मंदिर की यात्रा तेज भी होगी सुरक्षित भी होगी और सुविधाजनक भी होगी मुझे विश्वास है कि कैगारथी क्रॉस से एल कॉलेज तक की यात्रा का समय जो 35 मिनट लगता है वो केवल पंद्रह मिनट में हो जाएगा माला गेट से करकला तक चार लेन चौड़ीकरण शिमोगा का मैंगलोर सेक्शन पर दो सौ करोड़ का पचासी परसेंट काम पूरा हुआ है बाकी काम दो हजार नवंबर दो हजार पच्चीस में पूरा हुआ इसके साथ साथ हेबरी से पार्कला और करावली जंक्शन मालपे यह चार लेन चौड़ीकरण का तीन सौ साठ करोड़ का काम का, अट्ठावी किलोमीटर पचहत्तर परसेंट पूरा हुआ है नवम्बर दो हजार पच्चीस में यह पूरा हुआ साठ मिनट जो लगता था वो पंद्रह मिनट हो गए शिवमोगा शहर में चार लेन चौड़ीकरण चालीस करोड़ ढाई किलोमीटर ये भी पचहत्तर परसेंट काम पूरा हुआ मैं कुछ नए प्रोजेक्ट की घोषणा भी इस समय करना चाहता हूँ जिसकी मांग यदुराप्पा जी ने भाघवेंद्र जी ने और सब लोगों ने की है पहला फोर लेनिंग ऑफ कि बाईपास छब्बीस करोड़ चौवालीस किलोमीटर का ये दोनों तरफ की बाईपास की योजना है आदेश से में लाइन एडमिशन शुरू हुआ है अलाइनमेंट अप्रूवल की प्रक्रिया में है और बेंगलोर से तुमकुर का यात्रा समय 30 मिनट से घटकर एक घंटा 30 मिनट जो था वो केवल 30 मिनट हो जाएगा तुमकुर हसन शिकमंगलोर शिवमोगा जिलों के आर्थिक गतिविधियों से इसके फायदा होगा इसके साथ साथ शिराड़ी घाट बहुत महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट है मैं पोर्ट का मंत्री था तब से हम कोशिश कर रहे हैं छत्तीस करोड़ इकतीस किलोमीटर का घाट खंड टू लेन सड़क है दो लेन ये 6500 हजार सौ करोड़ का दो सौ पंद्रह किलोमीटर रास्ता है ये नब्बे परसेंट पूरा हुआ है, है। ये दिसंबर दो हजार पच्चीस में पूरा होगा तुम टू हसन चिकम्लू और शिवमोगा यहाँ से ये गुजरेगा और बंगलोर से शिवमोगा यात्रा का समय सात घंटे है वो केवल साढ़े तीन घंटे में होगा इसका मैं आपको विश्वास देना चाहता हूँ। हूं बेलगांव से संकेश्वर से महाराष्ट्र कर्नाटक ಸರ್ ಒಂದು ಫೋಟೋ ಉಚ್ಚುವರಿ ಇದೆ ಸರ್ ಒಂದು ಫೋಟೋ

ಸುಮಾರು ಇಪ್ಪತ್ತು ಸಾವಿರಕ್ಕಿಂತ ಹೆಚ್ಚಿನ ಕುಟುಂಬಗಳು ಅರವತ್ತು ಹೆಚ್ಚಿನ ಹಳ್ಳಿಗಳು ಏನು ಉಳಗಡೆ ಈ ನಾಡಿಗೆ ವಿದ್ಯುತ್ ಕೊಟ್ಟರು ಅದರ ಪ್ರತಿಫಲ ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ದೇಶದ ನಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಗವರ್ಮೆಂಟ್ ಆಫ್ ಇಂಡಿಯಾ से पूरी हो चुकी है या का भूमि पूजन होने जा रहा है जिन परियोजनाओं आज उद्घाटन होने जा रहा है वो सभी केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग नम स्वाभिमान संकेत नाम अमरगोल कड़स वे सलेनाड़ हबद रीत उद्घाटन उद्घाटन आगम ಎಲ್ಲ ಗಣ್ಯರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಅಭೂತಪೂರ್ವವಾಗಿರತಕ್ಕಂತಹ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಮೂಲಸೌಕರ್ಯದ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಈ ಭಾಗದ ಜನರ ಆಶೋತ್ತರಗಳಿಗೆ ಸ್ಪಂದಿಸಿ ಅವರು ಕಂಡಂತಹ ಕನಸುಗಳು ನನಸಾಗಿ ಸಮಾಜದ ಕಟ್ಟಕಡೆಯ ಕಡೆಯುವ ವ್ಯಕ್ತಿಗೂ ಎಲ್ಲ ಸವಲತ್ತುಗಳು ಸಿಗುವಂತಹ ನಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಈ ಒಂದು ಸೇತುವೆಯನ್ನು ಉದ್ಘಾಟನೆ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ದೇವರು ಶಾಶ್ವತವಾದಂತಹ ಪರಿಹಾರವನ್ನು ವಹಿಸಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಕಾಯ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ ಎಂತ ಆಗುತ್ತೆ ಇದು ಅಂತ ಅವರು ಬಂದು ಇವತ್ತು ಈ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟದ್ದು ನಮ್ಮ ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಜಿಲ್ಲೆಗಷ್ಟೇ ಅಲ್ಲ ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯಕ್ಕೂ ಕೂಡ ಒಂದು ಹೆಮ್ಮೆಯ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಉದ್ಘಾಟನೆ ಮಾಡಿ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಆದರೆ ನಮ್ಮ ಊರಿಗೆ ಬಂದು ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣೀರನ್ನು ಒರೆಸಿ ಸೇತುವೆ ಉದ್ಘಾಟನೆಯನ್ನು ಮಾಡಿ ಅಲ್ಲಿಂದ ಮುಂದೋಗಿ ನಮ್ಮ ದೇವಸ್ಥಾನವನ್ನು ಪೂಜೆನೂ ಮಾಡಿ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಾಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಗಡ್ಕರಿಯವರಿಗೆ ನಾವು ಎಷ್ಟು ಕೃತಜ್ಞತೆಯನ್ನು ಹೇಳಿದ್ರೆ ಸಾಕಾಗಲ್ಲ ಇವತ್ತು ಅವರು ಎಷ್ಟೇ ಕೆಲಸ ಇದ್ದಾಗ ಕೂಡ ಕೆಲಸದಿಂದ ಮುಕ್ತಾಯ ಕೆಲಸಕ್ಕೆ ಜನರ ಉಪಯೋಗಕ್ಕೆ ಸಿದ್ಧ್ರವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಒಂದು ಸೇತುವೆಯನ್ನು ಉದ್ಘಾಟನೆ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಅವರಿಗೆ ಸಾಗರ ಜನರ ಇಡೀ ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯದ ಜನರ ಪರವಾಗಿ ಅವರ ಕಾಲಿಗೆ ನಾನು ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾಡ್ತೇನೆ ಇದೀಗ ನಾಗರಿಕ ಸನ್ಮಾನದ ಮೂಲಕ ನಡೆಸಲಾಗ್ತದೆ ಬಂಧುಗಳು ಯಾಕೋ ಏನೋ ಚಪ್ಪಾಳೆ ಸತ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಕಡಿಮೆ ಆಯ್ತು ಅನ್ಸುತ್ತೆ ಅಭಿನಂದನೆಗಳು ಹಾಗೇನೆ ಸಂಸತ್ ಸದಸ್ಯರು ಹೇಳಿದ ಹಾಗೆ ಬಿ ಎಸ್ ಯಡಿಯೂರಪ್ಪನವರು ಕಾಗೋಣ ತಿಮ್ಮಪ್ಪನವರು ಎಲ್ಲರೂ ಇದ್ರು ಈಗ ಈ